All of the following are the transcriptional factor activated by the signal transduction pathway of hypertrophy except. So this is a factual question and we should know about hypertrophy. In hypertrophy signal transduction pathway, there are these transcriptional factor which are activated, that is GATA4, nuclear factor of activated T cell, and myocyte enhancer factor 2. In case of acute leukemia, this gene is activated, MLL1 gene is activated. So this is seen in the case of acute leukemia, so this will be the our answer. Okay, factual question. All of the following statements are true regarding hyperplasia. So let me tell you one thing. What is hyperplasia? In case of hyperplasia, hyperplasia is seen in all the cells which has a capacity of dividing, which has a capacity of division, and it is a increase in the number of cells when there is growth factor present or any hormones are present. Okay, and this hyperplasia can be pathological and physiological. One example of physiological hyperplasia is played by marrow cells, bone marrow, in the early development phase when there is loss of the terminal differentiated cells in the blood circulation. Then that loss can be compensated by the bone marrow cells by undergoing hyperplasia. Then we can talk about any pathological hyperplasia. Pathological hyperplasia is caused by abnormal growth factor or inappropriate hormone or abnormal hormone. So one such example is endometrial hyperplasia, which is a pathological hyperplasia, and it is caused by abnormal hormone secretion. So coming to the option, it is seen in the case of cells capable of division. This option is true. We have to find out which option is false. There is increase in the number of cell. Yes, it is also true. Endometrial hyperplasia is an example of physiological hyperplasia. It is false. So this will be our answer. And bone marrow hyperplasia in the growing age is a physiological hyperplasia. Okay. So this will be our answer, because it is a pathological hyperplasia. Which of the following is most common fixative use in the electron microscopy? Electron microscopy mein jo most common fixative use hota hai wo glutaraldehyde hota hai, aur light microscopy mein jo most common fixative use hota hai wo formalin hota hai. Formalin ka 10% neutral formalin, 10% buffered neutral formalin ये यूज़ होता है. तो ये पूछा है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में फिक्सेटिव तो ग्लूटराल्डिहाइड, अगर लाइट माइक्रोस्कोपी में पूछा तो 10% बफर्ड न्यूट्रल फॉर्मलिन ये आंसर हो जाता. ठीक है. लिपिड इन द टिश्यू इज डिटेक्टेड बाय तो ये सारे जो है वो स्टेन है. तो किस स्टेन से लिपिड डिटेक्ट किया जाता है? तो ये ऑयल रेड ओ होता है, इसमें देख सकते हो. जैसे ग्लाइकोजन के लिए ये कॉमन आस्क स्टेन, जो कॉमन स्टेन पूछे जाते हैं, तो ग्लाइकोजन के लिए कार्मिन बेस्ड होता है, वैसे लिपिड के लिए ऑयल रेड ओ होता है. ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन में यही पूछा था, तो इसका आंसर ये हो जाएगा. पास जो होता है उससे हम लिम्फोब्लास्ट और एरिथ्रोसाइट को एरिथ्रॉइड्स को डिटेक्ट करते हैं, साथ साथ ग्लाइकोजन एंड न्यूट्रल म्यूसिन एंड म्यूकोप्रोटीन को डिटेक्ट करते हैं, माइलोपेरोक्सिडेज माइलॉइड सेल को डिटेक्ट करते हैं, म्यूसिकार्मिन क्रिप्टोकोकस के इन्फेक्शन में अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म या क्रिप्टोकोकस तो उसको डिटेक्ट करता है. तो इसका आंसर जो हो जाएगा ऑयल रेड ओ. ओके, ए 62 ईयर ओल्ड मैन इज ब्रॉट टू द इमरजेंसी रूम एंड इज डिसओरिएंटेड स्टेट. फिजिकल एग्जामिनेशन रिवील द जॉइंटिस स्प्लेनोमेगाली एसाइटिस, सीरम लेवल ऑफ ALT AST एंड एल्कलीन फॉस्फेटेज एंड बिलीरुबिन ऑल आर एलिवेटेड एंड लीवर बायोप्सी डिमॉन्स्ट्रेट द एल्कोहल हेपेटाइटिस with mammary disease and these cytoplasmic structure are composed of interwoven bundle of which of the following protein. तो इसका आंसर जो है वो इंटरमीडिएट फिलामेंट्स है. अब देखो इसके अंदर जो है वो डिपोजिशन की बात कर रहा है. ठीक है, और ये जो इसकी अगर डायग्नोसिस देखा जाए ना तो एल्कोहलिक लीवर डिजीज़ है. इसका जो एक्सप्लेनेशन है
उसमें दिया ये, क्योंकि ये पॉइंट ऐसा था जिसमें समझाया नहीं गया, ठीक है, ये पॉइंट को कंसीडर नहीं किया गया था अभी तक, ये फर्दर बाद में पढ़ाया जाएगा। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि हाइलिन क्या होता है। हाइलिन हाइलिन इज़ ए स्ट्रक्चर जो कि इसका अगर एच एन ई स्टेनिंग किया जाए तो वो होमोजीनस आता है और साथ साथ रेडिस अपीयरेंस आता है। हाइलिन जो है वो कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी में यूज़ होता है, जैसे हाइलिन आर्टेरियोराइटिस आर्टेरियोस्क्लेरोसिस एल्कोहलिक हाइलिन इन द लेवर, हाइलिन मेम्ब्रेन इन द लेवर, हाइलिन ड्रॉपलेट्स इन द सेल्स। अब सबसे पहला इसका डिपोजिशन हम देखते हैं, हाइलिन के स्ट्रक्चर का कहाँ कहाँ डिपोजिशन होता है। जैसे एल्कोहलिक या मेमोरी मैलोरी हाइलिन होता है, इसके अंदर साइटोकेराटिन का डिपोजिशन होता है। साइटोकेराटिन इज अ साइटोस्केलेटन इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, यही हमारा क्वेश्चन था वैसे, ठीक है। तो इंटरमीडिएट फिलामेंट्स का डिपोजिशन होता है। अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन एंजाइम की डिफिशियंसी में एब नॉर्मल अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन का डिपोजिशन हो जाता है लीवर में। पल्मोनरी हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज में एल्विलाई के अंदर प्लाज्मा प्रोटीन का डिपोजिशन होता है, और उसके साथ साथ पार्किंसोनिज्म में डिपोजिशन होता है अल्फा साइन न्यूक्लिन का डिपोजिशन होता है सब्सटेंसिया नाइग्रा के न्यूरॉन्स में। ओके, तो इसका आंसर जो है वो इंटरमीडिएट फिलामेंट्स है। ओके।